हाय फ्रेंड, देखिए आज मेरे पास एक सैमसंग J250 का फ़ोन आया है। देखिए इसका मॉडल नंबर J250। और इसका जो प्रॉब्लम है फ्रेंड, देखिए ये जो पावर की है, ये पावर की काम नहीं कर रही है। तो एक बार इसको चार्जिंग पर लगा कर देखते हैं कि बैटरी में कितनी चार्ज है। तो फ्रेंड देखिए बैटरी में भी हमारा चार्ज बहुत है, प्राय 95% का चार्ज है, लेकिन इसका पावर की काम नहीं कर रही है। देखिए मैंने प्रेस किया फिर भी ये काम नहीं कर रही है। तो आइए फ़ोन को ओपन करते हैं और ओपन करने के बाद देखते हैं कि इसका प्रॉब्लम एक्चुअली कहाँ से आया है।